नमस्कार। अगर आपको सूखी या तर खांसी है, दवाइयाँ लेने से ही सही नहीं हो रही है, तो मैं आपको बता रही हूँ एक देसी नुस्खा जिससे आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे। भुनी हुई फिटकरी 10 ग्राम फिटकरी लेकर उसका तवे पर फूला बना लें और देसी खांड 100 ग्राम या ग्लूकोन-डी ले लें 100 ग्राम। दोनों को बारीक पीसकर आपस में मिला लें और बराबर मात्रा में 14 पुड़ियाँ बना लें। सूखी खांसी में गर्म दूध के साथ 1 पुड़िया सोते समय रोजाना लें और गीली खांसी में 1 पुड़िया गर्म पानी के साथ सोते समय रोजाना लें। 14 दिन तक ये लगातार पुड़िया सारी ले लें, फिर देखें आपको आश्चर्यजनक फायदा नजर आएगा। धन्यवाद।